भीड़ जिले के केज तालुका में तेज रफ्तार कंटेनर का हुआ भीषण हादसा इतना भीषण था कि इसमें 2 व्यक्ति की जान चली गई, जिसमें एक महिला शामिल है। बताया जा रहा है कि कंटेनर ने लगभग 8 से 10 वाहनों को टक्कर मारी, जिस वजह से मृतकों की संख्या बढ़ने की संभावना है। कंटेनर के चपेट में आने से 10 से 15 लोग जख्मी होने की खबर सामने आ रही है। इस घटना के बाद काफ़ी लोग घटनास्थल पर मौजूद हुए। गुस्साए लोगों ने कंटेनर को आग लगाई, जिससे कंटेनर जलकर खाक हुआ। हादसे की जानकारी मिलते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और कंटेनर के चालक को हिरासत में लिया।